देख रहे हैं ये बहुत ही खतरनाक रोड है। यहाँ पर आसपास में बहुत खतरनाक जानवर रहते हैं, वो किसी भी टाइम आप पर हमला कर सकते हैं। अगर आप गाड़ी में हैं तो आप सुरक्षित हैं, वरना आपकी जान को खतरा हो सकता है। इसलिए यहाँ पर आते वक्त सावधानी बरतें, गाइड का इस्तेमाल करें और फॉरेस्ट के रूलों का पालन करें। ये बहुत खतरनाक जंगल है। अभी हम आपको इसके बारे में और भी डिटेल में बताएंगे। जुड़े रहिए हमारे ब्लॉग में हमारे साथ। अधिक जानकारी के लिए देखते रहिए ब्लॉग को।